Vivo Y93 नेटवर्क प्रॉब्लम। ठीक से एंड तक वीडियो को देखना ज़रूर। ये 91 का बोर्ड है। ये नेटवर्क पैनल है। को जूम करके दिखाता हूँ, रुको। एक सेकेंड। ये जो डायोड है ना, कार्बन लगने के कारण ये से डिस्कनेक्ट हो सकता है। आप उसे रिमूव भी कर सकते हो। ये वाला डायोड ये पैनल पे आता है, आप उसे रिमूव भी कर सकते हो। Vivo Y91 का इसमें ही प्रॉब्लम होता है, आईसी में प्रॉब्लम नहीं होता है। क्योंकि अगर पानी के कारण ख़राब होता है तो यहाँ पे ही होता है ज़्यादातर। और एक ब्रेक डायोड है, ठीक से देखो। एक ब्लैक डायोड है, देखो ब्लैक डायोड को मैं जूम करता हूँ। ये से लाइन आया है, ये ब्लैक डायोड, उससे रिमूव करके उसे शॉर्ट कर सकते हो। 100% से नेटवर्क हो जाएगा, क्योंकि यह से ही प्रॉब्लम होता है नेटवर्क का। डायरेक्ट जंपर लगाने से नहीं होगा।